इस अद्भुत जल पक्षी के बारे में सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। फैक्ट नंबर 1, दरअसल इसे जाबीरो पक्षी के नाम से जाना जाता है, जो मुख्य रूप से मध्य और दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है और ये 30 से 36 वर्षों तक जीवित रहते हैं। फैक्ट नंबर 2, यह पक्षी बहुत लंबा होता है, जिसकी ऊंचाई लगभग 1.4 मीटर तक होती है और इसका वैज्ञानिक नाम जाबीरो मेटेरिया है। फैक्ट नंबर 3, जाबीरो का शरीर सफेद होता है और गर्दन पर चमकदार काली त्वचा और एक लाल पट्टी होती है, जो इसे अन्य पक्षियों से अलग बनाती है। नेक्स्ट फैक्ट देखने से पहले वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करें। फैक्ट नंबर 4, यह पक्षी आमतौर पर दलदली क्षेत्रों, नदियों और झीलों के पास पाया जाता है और मछलियां, मेंढक और छोटे जलजीव इसका मुख्य आहार होते हैं। फैक्ट नंबर 5, यह बहुत कम आवाज करता है और संवाद के लिए अपने चोंच से ध्वनि उत्पन्न करता है।